आइए आज देखते हैं एलजी डबल डोर रेफ्रिजरेटर में अगर किसी कस्टमर को लो कूलिंग की समस्या आ रही है, मीन्स कम कूलिंग हो रही है, अगर टेम्परेचर सेटिंग सही बता रहा है, अगर आपने टेम्परेचर सेटिंग सेट सही कर रखा हुआ है, उसके बावजूद भी कूलिंग की समस्या की कंप्लेन है, तो उस कंडीशन में आपको बैक कवर ओपन करना है और बैक कवर ओपन करने के बाद आपको कंडेंसर की कंडीशन देखनी है कि कंडेंसर पे डस्ट किस हिसाब से जमी हुई है। अब आप यहाँ पे देख पा रहे हो तो कंडेंसर पे पूरी डस्ट ब्लॉक है, जिसकी वजह से कंडेंसर ओवरहीट होने की वजह से कंप्रेशर बार बार ट्रिप हो रहा है। आपको सिर्फ इसमें कंडेंसर को क्लीन करना है, उसके बाद आपका रेफ्रिजरेटर सही हो जाएगा। थैंक यू।